लास्ट पार्ट दैट इज सर्कुलेटरी सिस्टम, इट ट्रांसपोर्ट सब्सटेंस टू ऑल पार्ट ऑफ द बॉडी, ये इसका फंक्शन है। ट्रांसपोर्ट कौन से सब्सटेंस करते हैं? न्यूट्रिएंट्स, और एक्सपेल गेट रिड ऑफ द वेस्ट फ्रॉम द बॉडी, और जो वेस्ट होता है उसको ब्लड में से रिमूव करता है। इसके मेन पार्ट्स हैं हार्ट, आर्टरीज, वेन। हार्ट, दिस इज द हार्ट, पम्प द ब्लड, इट सेंड डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड टू द लंग्स, राइट। ये लंग्स को देते हैं, फ्रॉम वेयर इट पिक अप ऑक्सीजन थ्रू द आर्टरीज के थ्रू लंग्स में जाता है, और वेन के थ्रू लंग्स से ऑक्सीजन पिक करता है, और देन प्रोवाइड पुशेस पम्प्स द ब्लड टू ऑल पार्ट ऑफ द बॉडी थ्रू द आर्टरीज। आर्टरीज के थ्रू ब्लड फ्रॉम द हार्ट टू द बॉडी एंड टू द लंग्स, एंड फ्रॉम द वेन इट एंटर द ब्लड फ्रॉम द बॉडी टू द हार्ट, एंड फ्रॉम द लंग्स टू द हार्ट एंटर होता है वेन का। सो इट कैरीज द ब्लड फ्रॉम द बॉडी फ्रॉम द लंग्स टू द हार्ट, ये वेन का फंक्शन है, और आर्टरीज का इट कैरीज अवे टेक अवे द ब्लड टू द बॉडी एंड टू द लंग्स, फेयर इट पिक अप ऑक्सीजन एंड देन एंटर फ्रॉम द वेन। इन दिस वे इट सर्कुलेट्स, इट पम्प्स द ब्लड टू ऑल पार्ट ऑफ द बॉडी, दिस इज द सर्कुलेटरी सिस्टम। नाउ मूव टू द वर्कशीट ऑफ दिस टॉपिक, ऑर्गन सिस्टम। This is the worksheet of organ system, write this worksheet also done on your copies, right? Page number 23, write down the topic organ system. I hope it is clear to you. Can you see easily? You can see this worksheet easily. Now label the diagram, दो diagrams हैं, there is a two diagrams, एक respiratory system है और एक digestive system है, these system should be drawn on your copies, okay? If it is not cleared in the worksheet, you will draw from the book. This is the breathing system, respiratory system, and this is the digestive system. These two system you should draw on your copies. This is your home task. Now question number 2, state the function of following parts. आपने ये जो functions हैं, mouth, stomach, lungs, nose, इनके functions ये लिखे हुए हैं। mouth का, from the mouth we eat food. stomach, it breaks down food molecule into a paste. lungs, it exchange oxygen and carbon dioxide with the surrounding air. Nose, the nose help us to breathe in air. Question number 3, define organ system and also give detail about the organ system of human. Pehle iski definition hai, organ work together in group called organ system. Then there is a system, and it is here, it is their functions. It breathing system, it exchanges oxygen and carbon dioxide. Digestive system, it breaks down food into small molecule and absorb them into the blood. Nervous system, it carries messages around the body. Circulatory system, it transport body substance to all part of the body. Excretory system, it get rid of poisonous substances from the blood. I hope it is clear to you. This work should be done on your copies, right proper date dal, proper classwork likh ke upar topic likh ke page number 23 karke, isi tarah question wise
आपने कॉपी पे ये काम करना है. थैंक यू स्टूडेंट्स. नाउ वी विल मूव टू द नेक्स्ट टॉपिक, सेंस ऑर्गन्स. सो स्टूडेंट, दिस इज अनदर टॉपिक ऑफ सेम चैप्टर, चैप्टर टू, लाइफ एंड लिविंग थिंग, सेंस ऑर्गन. सेंस ऑर्गन, लेट्स स्टार्ट विद द रीडिंग. सेंसेस मेक अस अवेयर ऑफ व्हाट इज गोइंग ऑन. Around us and in our own body. This line should be underlined. Senses हमें अवेयर करती है कि हमारे इर्द गिर्द क्या हो रहा है या हमारी बॉडी में क्या happenings हो रही हैं. There are five senses हैं. Sight, हेयरिंग, टच, स्मेल एंड टेस्ट. ठीक है, देखना, सुनना, टच, सूंघना और चखना. ईच ऑफ दिस सेंसेस हैज़ इट्स ओन सेंस ऑर्गन. सबसे पहला जो ऑर्गन है साइट, जिससे हम देखते हैं, वो आइज है. आइज आर द सेंस ऑर्गन ऑफ द साइट. दिस लाइन इज शुड बी अंडरलाइन. ये सेंस ऑर्गन है देखने के लिए. Our eyes are in socket in the skull. ये हमारा जो skull है, this is the skull, उसके sockets, उसमें sockets हैं, उनमें ये fix की ही होती हैं. इसकी वजह से which helps protect them from damage, जो protect करती है damage होने से. The eyes are held in place by muscles which also move our eyes up and down and from side to side. जो हमारी eyes हैं, eyes are held in place by muscles. Muscles हैं जिसकी वजह से which give us a movement. जैसे हमारी eyes up and down and from side to side move करती है. It is because of the muscle which is present in the eyes. We have two eyes a few centimeter apart. हमारी दो आँखें हैं थोड़े ही सेंटीमीटर में पाई जाती हैं. This help us to judge distance and find the position of the thing easily. This line is should be underlined. This is a function of आइज. ये हेल्प करती है डिस्टेंस को और चीज़ों की पोजीशन को लोकेट करने के लिए कि वेयर द थिंग्स आर फाउंड एंड वेयर द राइट पोजीशन ऑफ द डिफरेंट थिंग्स. ईच आई सीज अ स्लाइटली डिफरेंट इमेज. हर आइज देखती है डिफरेंट इमेज. ठीक है, हर आई नहीं, ईच आई मीन के दोनों आईज जो है थोड़ा सा इमेज जो फोकस करता है वो थोड़ा स्लाइटली डिफरेंट होता है. द ब्रेन, लेकिन जब वो इमेज ब्रेन तक पहुंचता है, द ब्रेन पुट द टू इमेजेस टुगेदर टू गिव आ थ्री डायमेंशन इफेक्ट. दिस इज कॉल्ड स्टीरियोस्कोपिक विजन. ब्रेन इन दोनों इमेजेस को इकट्ठे जो है भेजता है 3D स्ट्रक्चर के वे में और दिस इज कॉल्ड द स्टीरियोस्कोपिक विजन. राइट, उस जो डिफरेंट इमेजेस को कलेक्टिवली ब्रेन तक पहुंचाता है, दैट इट इज कॉल्ड अ स्टीरियोस्कोपिक विजन. दिस इज द आई, कैन यू सी इट क्लियरली. ये आँख है आपकी, इसके अंदर ये स्ट्रक्चर है इसका. दीज आर डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द आई. सबसे पहले प्यूपल, दिस इज द प्यूपल और ये यहाँ पे प्लेस होता है, ये जो होल नज़र आ रहा है आपको. और दिस इज द आयरिस, ये जो ब्लू हिस्सा है, दिस इज द आयरिस, ये आपका ग्रे पार्ट है आँख का.
और इसमें जो होल है दिस इज द प्यूपल. प्यूपल इज लोकेटेड इन द मिडल ऑफ द आई. मिडल ऑफ द आयरस राइट. देन दिस इज द मसल, दिस इज द कॉर्निया. ये जो आउटर लेयर, दिस इज ये वाइट पार्ट है, दिस इज द ये है, दिस इज द कॉर्निया. अच्छा, कॉर्निया के अंदर वाटर, लिक्विड एंड जेली हेल्प द आई वॉल टू कीप इट शेप. उसको अपनी शेप में रखता है ये. दिस इज द वाटर एंड लिक्विडी जेली दैट इज प्रेजेंट इन साइड द कॉर्निया. देयर इज अ लेंस, जेली लेंस. ये है, दिस इज द जेली लेंस. वी विल लेटर ऑन डिस्कस देयर फंक्शंस. फर्स्ट वी शोइंग द स्ट्रक्चर, कंपोनेंट्स ऑफ डिफरेंट कंपोनेंट्स ऑफ द आई राइट. दिस इज द कॉर्निया मसल्स. ये कॉर्निया का मसल्स हैं ये दोनों. ये जो आपको नज़र आ रही हैं ये लाइंस, दीज आर द मसल्स ऑफ द कॉर्निया. ये कॉन्ट्रैक्ट करता है तो कॉर्निया अपना का वर्क करता है, लाइट को फोकस्ड करता है. दिस इज द आयरिस मसल्स. ये इसके साथ अटैच होते हैं. ये मसल्स हैं, ये दीज आर मसल्स. चेंज द शेप ऑफ द लेंस, जो सॉरी आयरिस के साथ ही यहाँ पे लेंस के साथ है, जो लेंस की शेप को चेंज करता है लाइट के आने और जाने में, फोकस करने में. तो ये मसल कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और रिलैक्स होते हैं. देन रेटिना, दिस इज द रेटिना एंड दिस इज द ऑप्टिक नर्व्स राइट. नाउ मूव टू द पेज नंबर 25. कैसे ये इमेज, हाउ इट वर्क्स, ये वर्क कैसे करता है. फर्स्ट, दिस इज द इमेज ऑफ पैरेट राइट. दिस इज योर आर आई. पार्ट्स आपने पहले देख लिए हैं. इट इज शोन इन द प्रीवियस पेज. सो ये कॉर्निया है, दिस इज द लेंस. ये वाला लेंस है, ये लेंस है आपका. ये कॉर्निया है, ये जो स्पेस है ये आपका प्यूपल. दिस इज आयरस एंड दिस इज द रेटिना और दिस इज ऑप्टिक नर्व. अब व्हाट इज द फंक्शन ऑफ डिफरेंट पार्ट ऑफ दीज डिफरेंट पार्ट. ये लेट सपोज दिस इज द पैरेट ठीक है. लाइट एंटर फ्रॉम द प्यूपल. लाइट जो एंटर होती है वो होती है प्यूपल में से ठीक है, जो ये होल है. अब आयरस का क्या फंक्शन है. आयरस हैज अ फंक्शन टू अलाउ अ लाइट, लेस और मोर लाइट ठीक है. लेस वो कितनी अमाउंट ऑफ लाइट जो को अलाउ करता है, तो वो आयरस अपने मसल्स की को चेंज करता है. ये देयर हेयर इज, इट इज मसल्स ऑफ आयरस राइट. ये चेंज करेगा जब लाइट एंटर होगी. इट अलाउ मोर और लेस लाइट टू पास थ्रू दिस प्यूपल ठीक है. जैसे आप लेट सपोज फ्लैश लाइट की पड़ती है तो आप आंखें ऐसे, आपकी आंखें ब्लिंक करती हैं, तो वो आयरस ठीक है, वो उतना आयरस ही अलाउ करती है आपकी कितनी लाइट वहाँ से पास करती है. इट अलाउ लेस और मोर लाइट पास थ्रू द प्यूपल राइट. उसके मसल कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करते हैं. देन वहाँ से पास होता है, ये इमेज बनता है. द लाइट इज फोकस्ड बाय द कॉर्निया एंड द लेंस. दिस इज द कॉर्निया, जो वाइट पोर्शन था राइट. लाइट फोकस्ड वहाँ से होती है एंड देन इट प्रोड्यूसेस अ क्लियर इमेज ऑन द रेटिना.
फिर यहाँ पे इमेज बनता है, ये रेटिना है, ठीक है। और जो इमेज बनता है वो स्मॉल होता है, इट इज़ अ स्मॉल एंड अप्स एंड डाउन, वो आपको सीधा नज़र नहीं आता। जो कॉर्निया और लेंस आपको इमेज बनाते हैं, ठीक है। फर्स्ट दे फोकस द लाइट, राइट, एंड देन इट प्रोड्यूसेस द शार्प इमेज ऑन द रेटिना। अब व्हाट व्हाट विल बी द रेटिना डू? अब रेटिना क्या करेगा? रेटिना, दिस इज द रेटिना, इट कंटेन अ नर्व सेल्स, इसके पास नर्व सेल्स होते हैं, ठीक है। वो नर्व सेल इस इमेज को करेक्ट करके इट द लाइट रेज कन्वर्ट इनटू द इलेक्ट्रिक सिग्नल एंड सेंड टू थ्रू दिस ऑप्टिक नर्व, दिस इज द ऑप्टिक नर्व, इस ऑप्टिक नर्व से सेंड टू द ब्रेन एंड, और वो जो इमेज भेजेगा वो करेक्ट भेजेगा। जो इमेज कॉर्निया और इस लेंस ने बनाया था वो उल्टा इमेज था, अप्स एंड डाउन था। ये बैरेट देखें, आपको उल्टा नज़र आ रहा है यहाँ पे, इसको करेक्ट किया। यहाँ जो नर्व सेल्स होंगे रेटिना, दीज आर रेटिना, ठीक है, जिसे आंख का पर्दा कहते हैं, उस इमेज को करेक्ट करेगा, इस पैरेट के इमेज को करेक्ट करेगा, और नर्व सेल वो मैसेज इन ऑप्टिक नर्व से इट सेंड टू द इट विल बी सेंड टू द ब्रेन एंड ब्रेन वो मैसेज जो है ब्रेन तक जाएगा एंड देन अगेन नर्व सेल टू द आई के ये पैरेट है, राइट। इन दिस वे आर आईज वर्क, ठीक है, दिस इज द वर्किंग ऑफ आईज, ये इनके डिफरेंट फंक्शंस हैं। हाउ इट स्टार्टेड फ्रॉम द प्यूपल, लाइट एंटर फ्रॉम द प्यूपल, आई एम रिपीटेड अगेन, द लाइट एंटर फ्रॉम द प्यूपल, देन आयरिस कॉन्ट्रैक्ट, इट अलाउ द लाइट, मोर और लेस लाइट, देन कॉर्निया, दिस इज द कॉर्निया और लेंस, फोकस द लाइट रेज, उन लाइट रेज को फोकस करेगा एंड देन इट कन्वर्ट इन टू देन इट प्रोड्यूसेस द शार्प इमेज ऑन द रेटिना। यहाँ पे इमेज बनेगा ये रेटिना पे, लेकिन वो इमेज इट इज अ स्मॉल एंड अप्स एंड डाउन, राइट। और दिस अप्स एंड डाउन एंड देन दिस सेंड टू द, और यहाँ पे क्या होता है, व्हाट इट कंटेन्स, रेटिना कंटेन डिफरेंट नर्व सेल, दिस नर्व सेल करेक्ट द इमेज एंड द लाइट रेज कन्वर्ट करेक्ट द इमेज एंड लाइट रेज कन्वर्ट इनटू द इलेक्ट्रिक सिग्नल पासिस थ्रू द ऑप्टिक नर्व्स टू द ब्रेन। जो ऑप्टिक नर्व होती है ये वाली, ये ब्रेन के साथ कनेक्ट होती है, वो इमेज उसको भेज देती है। दिस इज हाउ द डिफरेंट आईज आर आईज वर्क, राइट। सो हाउ डू आईज वर्क, ये हम विद द हेल्प ऑफ दिस वर्कशीट वी विल इट विल बी क्लियर टू यू मोर। ओके, फर्स्ट लेबलिंग क्वेश्चन इज लेबल द फॉलोइंग डायग्राम, दिस स्ट्रक्चर यू शुड हैव ड्रॉ ऑन योर कॉपी। द फर्स्ट इज लाइक दिस, फर्स्ट लेबलिंग इज pupil, this is the pupil, then next is second, this is the iris, right, this is the iris
इसके साथ ये मसल्स हैं इसके, देन फोर्थ दिस इज द कॉर्निया। Then this is the lens. Lens and cornea have a function. What is the function of cornea and lens? To focus the light rays and pass through it and produces sharp image on the retina. Then sixth one, ये retina पे image बनता है. This is layer of, ये एक मेम्ब्रेन होती है एट द बैक ऑफ आई रेटिना। ओके देन लास्ट इज ऑप्टिक नर्व। आई होप दिस स्ट्रक्चर विल बी क्लियर टू यू। नाउ मूव टू द क्वेश्चन नंबर टू। This is the function. Write down the function of the following parts. Pupil. First is pupil. Second is iris. Third is lens. And fourth is retina. Right? So, first pupil. Light from an object entered the eye through a hole called the pupil. Light entered hoti hai from the object, entered the eye. Through the hole called the pupil. Iris, the amount of light entering the eye is controlled by the iris. कितनी light enter होगी ये control करता है iris. Lens, it focuses the light rays that pass through it and produces sharp image on the retina. Last, retina, it contains nerve cells that turns the light rays into signals and send to the brain. So that's all. Thank you students, and this work should be done on your copies, and structure of the eye also drawn on your blank page, right? तो ये आपने ऐसे ही काम करना है जैसे कॉपी पे करते हैं, ठीक है? कॉपी पे ये वो वर्कशीट है, आपने कॉपी पे इस वे में काम करना है, ठीक है? नाउ वी विल डू अ क्वेश्चन आंसर्स। वी हैव सम क्वेश्चन आंसर रिलेटेड टू द आईज। आई होप यू कैन सी इट क्लियरली। पहले आपने वर्कशीट करनी है और उसके बाद आपने ये क्वेश्चन आंसर करने हैं। क्वेश्चन नंबर वन, व्हाट डू यू मीन बाय सेंस ऑर्गन्स? देन क्वेश्चन नंबर टू, व्हाट इज द फंक्शन ऑफ आई? Our eye help us to judge the distance and position of the things easily. ठीक है, वो डिस्टेंस को और पोजिशन ऑफ द थिंग जज करता है, वो कहाँ पड़ी है, कितने डिस्टेंस पे है। What is the function of brain in the formation of an image? The brain interpret signals from the retina and produce the picture that you see. ठीक है, means के जो retina image बनाता है वो सेंड टू द ब्रेन एंड ब्रेन इंटरप्रेट उन सिग्नल्स को जो रेटिना प्रोड्यूस करता है वो जो है इट प्रोड्यूसेस द पिक्चर दैट यू सी। देन वो नर्व सेल आपको आके बताते हैं कि आपने ये पिक्चर देखी है। हाउ आर आर आईज प्रोटेक्टेड फ्रॉम डैमेज? DAMAGE, डैमेज। डैमेज होने से कैसे प्रोटेक्ट करता है आईज को? आर आईज आर फिक्स इन सॉकेट इन द स्कल विच हेल्प्स प्रोटेक्ट देम फ्रॉम डैमेज। ठीक है, जो हमारी आंखें हैं वो स्कल के सॉकेट्स में, टू सॉकेट्स हैं उसमें फिक्स होती हैं
जिसकी वजह से हमारे आईज डैमेज होने से बच जाती हैं. व्हाट डज द रिंग ऑफ मसल अराउंड द लेंस डू? रिंग ऑफ मसल्स क्या फंक्शन रोल प्ले करते हैं? इट चेंजेस द शेप ऑफ द लेंस. ठीक है, जो आपने देखा था ना कि लेंस के साइड पे मसल्स हैं, वो उसकी शेप को चेंज करते हैं. ठीक है, कि कितनी लाइट फोकस करनी है, कितना इमेज कितनी फोकस करके उस इमेज को क्लियर करता है. देन मूव टू द सिक्स क्वेश्चन. डिस्क्राइब द इमेज प्रोड्यूस ऑन द रेटिना. द इमेज प्रोड्यूस ऑन द रेटिना इज स्मॉल एंड अप्स एंड डाउन. जो इमेज प्रोड्यूस होता है रेटिना में वो स्मॉल होता है और अप्स एंड डाउन करे, और रेटिना उसको करेक्ट करके आगे थ्रू द नर्व सेल्स ब्रेन को देता है. डिफाइन स्टीरोस्कोपिक विजन. एज आई सेड अर्लियर, आर बोथ आई सी अ स्लाइटली डिफरेंट इमेज एंड द ब्रेन पुट्स द टू इमेज टुगेदर टू गिव अ 3D स्ट्रक्चर. ठीक है, दोनों आईज थोड़ा सा स्लाइटली डिफरेंट इमेज देखते हैं, लेकिन ब्रेन उस इमेज को कंबाइन करके 3D स्ट्रक्चर आपको क्लियर इमेज देता है. सो थैंक यू स्टूडेंट्स. दिस क्वेश्चन आंसर आल्सो डन अलोंग विद दैट वर्कशीट विच यू यू हैव डन अर्लियर, राइट? थैंक यू स्टूडेंट्स.